स्वागत है हकीम साहब आपका। धन्यवाद, बहुत शुक्रिया। हकीम साहब, अगर किसी को गर्मी में भी सर्दी ज़ुकाम हो जाए तो एक तो कारण क्या होते हैं? क्योंकि सर्दियों में तो ये दिक्कत परेशानी देखने को मिलती है, हमारी नाक बंद हो जाती है, हमें खांसी होती है, लेकिन गर्मियों में भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको ये तकलीफ़ रहती ही रहती है। तो एक तो कारण और निवारण जानना चाहूँगी। अच्छा देखिए, ये इंसान का मिजाज होता है। मिजाज मतलब प्रवृत्ति होती है कि 3 तरह के प्रवृत्ति के लोग होते हैं। एक तो ठंडे मिजाज के, एक न ठंडा न गर्म, और एक गर्म मिजाज के। 3 तरह के लोग होते हैं। और जिनको भी ये परेशानी होती है कि गर्मियों में भी नज़ला, खांसी, बलगम और छींकें आती हैं, उन लोगों में इम्यूनिटी की कमी की वजह से ऐसा होता है। होता यह है कि हमारे शरीर में कीटाणु हैं, कुछ सेल्स हैं, कीटाणु कह सकते हैं आप उन्हें, वो उनका मिजाज होता है। तो वो हमारे गांवों की ज़बान में अक्सर कह देते हैं कि इसके तो खून में सर्दी है। तो ये लोग जिनके खून में सर्दी होती है, तो उसे हम ये मानते हैं कि उसके इम्यूनिटी की, यानी जो रोग प्रतिरोधक क्षमता की कमी होती है, जिसकी वजह से जल्दी जल्दी हमें खांसी, नज़ला, छींके, बलगम, बुखार होता है। तो ये रोग किसी सूरत नहीं जा सकता जब तक हम अपना जो इम्यूनिटी की कमी पूरी न कर लें। और सिर्फ यूनानी में इसका निवारण है। और निवारण यह है कि ऐसे लोगों को खट्टी चीज़ें बिल्कुल रोक देनी चाहिए। खट्टी चीज़ जब भी खाएंगे इम्प्रेस हो जाएंगे। और सपिस्तान, उन्नाब और अलसी, ये 3 चीज़ें हैं, बल्कि 4 चीज़ें हैं। सपिस्तान, उन्नाब, अलसी 100 ग्राम लें, और 30 ग्राम इसमें पीपले मिलाएं। पीपले या पीपला मूल कहते हैं, हमारे किचन में पाई जाती है। और उन्नाब की गुठली निकाल कर फेंक दें, और इसका पाउडर बनाकर सुबह खाली पेट 1 चम्मच इसका पाउडर या चूरन खाएं और गर्म पानी या चाय पी लें। ऐसा ही शाम को करें, और लगातार अगर 6-7 महीने करते हैं, तब ऐसे रोगियों को फ़ायदा होना मुमकिन है।